कैसे हैं आप लोग। आज बहुत दिनों बाद देखिए मैं इसकी फ़्लाइट लेके आया हूँ आपके लिए, और ये पेड़ पे बैठ के आवाज़ दे रहा है। शायद आपको दिख रहा होगा, देखिए मैं जूम कर देता हूँ थोड़ा सा। इधर पेड़ पे बैठा हुआ ये देखिए। अब मैं इसे अपने पास बुलाऊँगा। मिट्ठू आओ, आ जाओ, आओ आओ आओ, मिट्ठू आओ, आ जाओ, आओ। ये देखिए आया। गुड बॉय, गुड बॉय, गुड बॉय। आ जाओ, आओ बेटा, आ जाओ। ये देखिए आ गया। काफ़ी टाइम बाद मैं लेके आया हूँ वीडियो इसकी, और मुझे लगता है आपको पसंद भी आएगी। कमेंट्स दें और चैनल सब्सक्राइब करें प्लीज़।